देसी जड़ी बूटी एवं आयुर्वेदिक केंद्र में आपका स्वागत है। सभी भाई बहनों को नमस्कार है। हमारा वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब एवं बेल आइकन बटन दबाना न भूलें। आज हम मौसम चेंज हो रहा है, सबको सर्दी जुखाम बुखार से लोग परेशान हैं। सर्दी का टाइम है, काफ़ी लोग मेरे क्लिनिक पर आ रहे हैं और कह रहे हैं कि हमको सर्दी खांसी हो गया है। तो आप अपने सेहत का ध्यान रखें और कुछ देसी नुस्खा बता रहे हैं, उनको आप नोट कर लें। बहुत ही आसान नुस्खा है और सब एक घरों में मिलने वाला दवा है और इससे आपके बहुत काफ़ी हद तक आराम मिलता है और ठीक हो जाता है। दोस्तों, अगर आपको गले में खराश है और खांसी है, रात का समय है, आप कहीं नहीं जा सकते हैं, तो आप 4 लौंग और 4 इलायची लें, मुंह में डाल लें, उसको कूच करके साइड में दबा लें और उसके रस को धीरे धीरे अंदर को चूसते रहें। आप देखिएगा कि यह नुस्खा सुबह शाम आप इस्तेमाल करते हैं तो 2 दिन के अंदर आपका गले का खराश खत्म हो जाता है और सर्दी भी खांसी भी धीरे धीरे खत्म हो जाता है। दूसरा नुस्खा है, आप थोड़ा सा इतना जो है अदरक और थोड़ा सा गुड़ दोनों को मिला करके उसको दोनों को कूच ले, अदरक को कूच ले और गुड़ को मिला करके और गले में दबा लें। दोस्त, इसका इस्तेमाल करें, गजब का फ़ायदा है और 2 दिन में आपके गले का खराश ठीक हो जाता है। ये तुरंत लाभ मिलता है। जैसे आप इसको लीजिए, तुरंत दिन देर इसका जो है आपको आराम मिलता है। तीसरा नुस्खा है नेपाली सोंठ 100 ग्राम, मुलेठी 10 ग्राम, दोनों को आप ग्राइंडर मशीन में पाउडर बना लें, चलनी से चाल लें और सुबह शाम 2 ग्राम सुबह 2 ग्राम शाम के खाली पेट शहद के साथ, अगर शहद नहीं हो तो गर्म पानी के साथ आप लें। ये सर्दी खांसी जुखाम के रामबाण इलाज है। आपको 3 नुस्खा मैंने बताया, आपके ये तीनों के तीनों आपके घर में मिलने वाला सब आइटम्स है और आप जो है आयुर्वेदिक चाहते हैं कि हम ये बना नहीं सकते हैं तो आप किसी दुकान पर जाएं, वहाँ पर स्वसारी रस पतंजलि में मिल जाता है, स्वसारी रस उसको ले और उसको जो है 2 ग्राम सुबह या 1 ग्राम सुबह 1 ग्राम शाम के शहद या गर्म पानी के साथ ले, उससे भी जो है आपको आराम हो जाता है। साथ में आप मुलेठी का पाउडर ले सकते हैं, मुलेठी का पाउडर ले लें और उसको 1 ग्राम सुबह और 1 ग्राम शाम के शहद के साथ या गर्म पानी के साथ आप खाली पेट लें, उससे भी जो है आपका ठीक हो जाता है। इसके बाद आपको हम होम्योपैथिक इलाज बताने जा रहे हैं और इस होम्योपैथिक इलाज आप इसको इस्तेमाल कर देखें। अगर आपके पास पेन है तो आप पेन ले लें और नोट कर लें। आप नोट कर लें, हम अलग अलग पार्टों में बता रहे हैं। बच्चों के लिए शंभुकस निग्रा, शंभुकस निग्रा यानी शंभुकस 30 पावर में ले। बच्चों को जो 5 साल से बड़े हैं, 5 साल से बच्चे बड़े को, 5 साल से 10 साल के बच्चे के लिए हम कह रहे हैं शंभुकस निग्रा 30 पावर में ले। सुबह शाम दोपहर के 3 टाइम खाली पेट 2-2 बूंद दें। साथ में एक कॉफ सिरप आता है,
आप देखिए विजल मिक्सचर, ये होम्योपैथिक दुकान पर आसानी से मिल जाता है। आप छोटे में छोटा सा ले, ये बहुत बड़ा है, आप छोटा सा ले। विजल मिक्सचर इसका नाम है, आप देख सकते हैं। कफ सिरप है। अगर बच्चा है तो उसको 2.5 ml सुबह, 2.5 ml शाम के। 5 साल से लेकर के आपको 10 साल तक, 12 साल तक के बच्चों को लिए ये रामबाण औषधि, आपको किसी के पास नहीं जाना है। आपको 30 ml में आसानी से शंभुकस निग्रा मिल जाता है। आप 30 पावर में ले लीजिए, सुबह शाम दोपहर के 2-2 बूंद दीजिए। देखिए बच्चे का सर्दी खांसी सांस फूलना सब ठीक हो जाता है। आप 2 ही चीज़ों का इस्तेमाल करना है बच्चों के लिए। बूढ़ों के लिए बता देते हैं क्योंकि सर्दी का टाइम है और आजकल सबसे ज़्यादा जो है बच्चे और बूढ़े 2 ही आदमी पर इसका प्रभाव पड़ता है। तो हम बूढ़ों के लिए, जिसका उम्र 40 साल या 50 साल या 60 साल से ऊपर हो गया है, कफ है, सीने में कफ है, गले में कफ है और कफ के कारण वो बोल नहीं पा रहा है, उसको बार बार खांसी बाहर नहीं निकल पा रही है, बहुत परेशान है, तो आप वो बता रहे हैं ये दवा उसके लिए रामबाण है। सेनेगा आप देख सकते हैं 30 पावर में है। इसको 4-4 बूंद सुबह शाम दोपहर के खाली पेट दें। कैसा भी अंदर का खांसी है, कैसा भी खांसी है, कफ को निकाल कर बाहर फेंक देता है और तुरंत आराम मिलता है। जादुई की तरह आराम मिलता है, जैसे लगता है कोई जादूगरी हमारे ऊपर चला दिया, वैसे ये सेनेगा जो है 30 काम करता है। और उसके साथ ही एक सिरप है, आप देख सकते हैं विलजल मिक्सचर, ये सिरप है। उनको 5 ml सुबह, 5 ml शाम के, 5 ml दोपहर के और 5 ml 4 टाइम इनको देना है। इसको 4 टाइम दें, जब ठीक हो जाए तो 3 टाइम कर दें और ठीक हो जाए तो 2 टाइम कर दें, 5-5 ml। इसके बाद में बूढ़ा आदमी है, उसके शरीर की इम्यूनिटी पावर गिर जाती है, तो उसके लिए आर्सेनिक एल्बम 30 पावर में आप देखें, आर्सेनिक एल्बम 30 पावर में 4-4 बूंद सुबह शाम दें। आप देखेंगे कि उनकी सर्दी खांसी जुकाम 2 या 3 दिन के अंदर कहाँ चली गई ये कोई पता नहीं, बिल्कुल स्वस्थ हो जाते हैं। फिर आप जो है कहिएगा कि ज़रूर किसी ने हमको बताया था। और आप डॉक्टर के पास जाते हैं, बहुत काफ़ी पैसे नहीं है आपके पास 400-500 फीस देने के लिए, तो ये सारे जो मैं दवाइयाँ बताया हूँ इसका आप इस्तेमाल करें या होम्योपैथिक दुकान पर जाएं, आसानी से मिल जाता है। होम्योपैथिक दुकान पर एक ड्रॉम में बनवा लें, बोले कि एक ड्रॉम हमको दवा बना दीजिए और सिरप को ले लीजिए। आप देखिए, आपको कहीं किसी को कुछ नहीं करने का, नाम लिख करके वहाँ ले जाकर दे दिए, आपको वो दे देंगे। 15 ml में, 10 ml में, जितना आपको बनवाना है उतना भी दे देंगे। या 30 ml में पूरी शीशी आती है, आप 30 ml में शीशी भी कुछ ज़्यादा नहीं, उसका दाम होता है करीब 100 रुपया या 80 रुपये के करीब उसका दाम होता है। आप चाहें उसके मूल्य जो है आपको 100-150 के अंदर में हो जाता है, आसानी से घर पर लाए दे। आप देखें क्या आपको रिजल्ट मिलता है। तो दोस्त ज़रूर बताए हुए नुस्खा, देसी नुस्खा, आपको आयुर्वेदिक दवाई और होम्योपैथिक दवाई तीनों हमने बताया है। आप तीनों में किसी 2 का इस्तेमाल करें। आप आयुर्वेदिक और देसी नुस्खा का इस्तेमाल करें या देसी नुस्खा और होम्योपैथिक दोनों का इस्तेमाल कर सकते हैं। यानी आप देसी नुस्खा और होम्योपैथिक दवा का इस्तेमाल करते हैं तो हमको लगता है कि आपको 100% रिजल्ट मिलेगा और आप ज़रूर हमको याद करिएगा। जय हिंद, जय भारत।